एक गेम तो जीत चुके हैं, एक गेम और जीत रहे हैं भैया लोग। ये बहुत से लड़के बैठे हैं बढ़िया फर्स्ट क्लास, टाइम पास करने की नहीं भैया। और ये चल रहा गेम। हाँ, नाश्ते का फुल इंतजाम भैया, टेंशन मत लियो, शाम का टाइम हो रहा है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। भाई बिक्की से टक्कर कौन नहीं ले पाएगा भाई नेट पे भाई। बहुत तगड़ा खेलता है बिक्की। जितेंद्र बीच में बहुत तगड़ा खेलता है वाकई में भाई। जितेंद्र के हाथ में सबसे तगड़ा गेम है। सेंटर खेलते क्या बोलते हैं? हाँ सेंटर भाई, सेंटर बता तो रही यार, हमें पता ना भैया। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब ऐसा हो रही है यार।